नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, मैं आज आपको सूखी खांसी के बारे में बताऊंगा। इसके क्या लक्षण हैं, क्या सावधानियां हैं, क्या इलाज है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें और वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आज छोटी दीपावली है और हमारी तरफ से, राम जी परिवार की तरफ से आप सभी को धनतेरस, दीपावली, गोवर्धन पूजा, भैया दूज की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सूखी खांसी में जो लक्षण हैं, इसमें गले में खराश होने लगता है और टांसिल लेवल बढ़ जाता है। ये बिना बलगम वाली खांसी रहती है और इसमें जुखाम भी हो जाता है, गले में खुजलाहट होती है। तो दोस्तों, अगर ऐसे लक्षण आपको दिख रहे हैं तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और इलाज करावें। यह कभी कभी बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन से भी होता है और ये एलर्जी के कारण भी कभी कभी होने लगता है। तो दोस्तों, अगर खांसी काफ़ी पुरानी है तो आप डॉक्टर से संपर्क करिए और उसका इलाज करावें, क्योंकि खांसी जो होती है ये बहुत ख़तरनाक होती है। कभी कभी यह अगर काफ़ी दिनों से आ रही है तो यह घातक भी सिद्ध हो जाती है। जैसे मैं कुछ पिक्चर के माध्यम से दिखा रहा हूँ। सूखी खांसी इस प्रकार से आती है, गले में दर्द होने लगता है और सीने में भी दर्द होने लगता है। अगर आपको ऐसे लक्षण दिख रहे हैं तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और इलाज करावें। दोस्तों, आज मैं कुछ सूखी खांसी के बारे में बता रहा हूँ, कुछ उसकी दवा भी बताऊँगा, जिसको बहुत अच्छे से देखिएगा। वीडियो अंत तक देखेंगे तो पूरा समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और दवा के बारे में बताते हैं। सबसे पहले हम बीटाडीन गार्गल लेते हैं। बीटाडीन गार्गल 10 ml और गुनगुना पानी के साथ में सुबह शाम हम गार्गलिंग करते हैं। जब हम गार्गलिंग करेंगे तो ये गले में जो खुजलाहट हो रही है या टांसिल लेवल बढ़ा है या कोई थ्रोट इन्फेक्शन, गले का इन्फेक्शन है, तो वह गार्गलिंग करने से दूर हो जाता है। और गार्गलिंग सबसे महत्वपूर्ण है इसमें। और इसमें एक सिरप आता है कोरेक्स डीएक्स। यह पेशेंट के बॉडी वेट और उम्र के हिसाब से हम सुबह शाम 10 ml देते हैं। पेशेंट का एज 30 साल और बॉडी वेट 60 kg है। और इसमें एक एंटीबायोटिक भी हम देते हैं, AG500, शिप्ला कंपनी की है, एजिथ्रोमाइसिन 500 mg। यह मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। बहुत अच्छा एंटीबायोटिक है, सूखी खांसी में बहुत अच्छा वर्क करता है। और इसके साथ में हम और भी दवाइयाँ हैं जो पूरे कंपोजिशन के साथ में देते हैं तो खांसी ठीक हो जाती है। जैसे इसमें एक दवा है मोंटीकॉप टैबलेट, मोंटील्यूकास्ट एंड लीवोसिट्रिजिन डाईहाइड्रोक्लोराइड कंपोजिशन का है। यह आपको मार्केट में मिल जाएगा। यह भी पेशेंट के वेट और एज के अनुसार हम एक टाइम दे सकते हैं इसको। और कभी कभी जब सूखी खांसी आती है तो उसमें सांस भी फूलने लगती है, तो हम इसमें एक टैबलेट है डेरिफाइलिन के नाम से, इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन कंपोजिशन का ये रहता है। मार्केट में आपको आराम से मिल जाएगा। और इसी के साथ में हम मिलाकर वाइसलोन 5 mg सुबह और शाम देते हैं, जिससे खांसी
सूखी खांसी जो हो रही है वो जल्दी से ठीक हो जाए। और अगर जितनी दवाइयाँ मैं बता रहा हूँ ये सब दवा अगर आप 1 सप्ताह ले लेते हैं तो सूखी खांसी 1 सप्ताह में ठीक हो जाती है। इसी के साथ में एक टैबलेट और है डेनिम के नाम से, ये भी बहुत अच्छा टैबलेट है। यह मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा, बहुत महंगा भी नहीं है। सुबह और शाम देने से पेशेंट का खांसी ठीक हो जाता है। अगर आपको कुछ ऐसे लक्षण आपको दिख रहे हैं जो हमने शुरू में बताए हैं तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करिए। अगर खांसी पुरानी है तो आप डॉक्टर से संपर्क करके सबसे पहले एक्सरे निकलवा लीजिए। एक्सरे में सब कुछ पता चल जाएगा खांसी के बारे में कि कौन सी खांसी किस कारण से यह आ रही है। इस सूखी खांसी में जो सावधानियां हमको बरतनी हैं, सबसे पहली बात तो ठंडा चीज़ नहीं खाना है। जैसे ठंडा चीज़ में दही हो गया, चावल हो गया, केला हो गया, ये सब चीज़ें आपको एकदम नहीं खाना है। अगर आप ठंडी चीज़ें लेंगे तो खांसी कभी नहीं छोड़ेगी। ये सब चीज़ आपको अवॉइड करना है। और आपको लेना क्या है, गुनगुना पानी, गर्म और गुनगुना पानी हमेशा आपको लेते रहना है। अगर आप गुनगुना पानी लेंगे तो खराश नहीं होगा और खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आज मैं सूखी खांसी के बारे में बताया हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करिएगा।